बेबीज़ के लिए जुकाम का घरेलू उपाय। हाय गाइस, दिन की शुरुआत हुई चाय बिस्किट के साथ। फिर मैंने बाबू को भी उसका नाश्ता करा दिया था, खिचड़ी मैंने उसे खिला दी थी। उसके बाद आज बाबू को जुकाम हो गया था। जब वो सोकर उठा तो उसकी नाक भी बंद थी और हल्की हल्की खांसी भी हो रही थी। तो मैंने यहाँ पे अजवाइन और लहसुन को तवे पर कलर चेंज होने तक भून लिया था और एक साफ़ हैंकी में बांध लिया था। उसकी पोटली बना रही थी और उसकी नाक के पास रखा ताकि उसकी नोज़ खुल जाए। और ये तो पकड़ने के लिए कर रहा था। वो सोच रहा था कि कुछ खाने की चीज़ है, बार बार अपना मुंह खोल रहा था, उसको पकड़ने के लिए कर रहा था। और फिर थोड़ी देर तक मैंने उसकी चेस्ट पर भी इसकी सिखाई कर दी थी ताकि इसको आराम मिल जाए। और फिर मैंने किया अपना लंच। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।